तो दोस्तों आपको इस गेम में करना कुछ नहीं होता, सिर्फ इस घूमती हुई कले की पेड़ में जो सबसे ज्यादा समय लटके रह पाएगा उसको एक MI के स्मार्ट टीवी दिया जाएगा और ये बात सुन के पूरे गांव वाले आ जाते हैं इस गेम को खेलने के लिए और गेम स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। और सबसे पहले तो ये बंदा पानी में गिर जाता है और कुछ देर बाद ये बंदा भी पानी में गिर जाता है। और दोस्तों इन दोनों में से लास्ट में कौन जीतेगा ये देखने से पहले आप ये वीडियो इंडिया से देख रहे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब। यार सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, कर लो और आपका प्यारा सा नाम कमेंट में बता के जाना दोस्तों। लास्ट में तो ये लड़का जीत जाता है, मतलब गजब यार।